साथियों जो आंदोलन चल रहा है शंभू बार बॉर्डर पे और और भी जहां पंजाब वाले भाई जो आंदोलन में आ रहे हैं वहां पे जो खबरें आ रही हैं कि पुलिस द्वारा आंसू गैस के गोले काफी चलाए गए हैं प्लास्टिक की गोलियां भी चलाई गई हैं काफी किसान घायल हुए हैं कुछ पुलिस वाले भी घायल हुए हैं हमारा सरकार से कहना है कि सरकार संयम बरते इस तरह से किसानों के ऊपर ज्याति ना करे ये कोई विदेशी किसान नहीं है कोई ये सीमा का बॉर्डर नहीं है जहां पे इस तरह का व्यवहार किसानों से किया जा रहा है तो हमारा सरकार से कहना है कि सरकार संयम बरते और सरकार इस तरह से ना उकसाए कि फिर कोई अगला कोई कदम ऐसा हो जो फिर सरकार को संभालना मुश्किल हो जाए और ये जो मैटर है ये बातचीत से सुलटाना चाहिए क्योंकि जो मांगे हैं वो मांगे पूरे देश के किसानों की हैं और सही हैं कोई मांगे गलत नहीं है कोई वो ऐसा नहीं मांग रहे कि जिससे कोई देश उजड़ रहा हो या कोई अपने स्वार्थ में मांग रहे हो किसानों की मांगे हैं किसानों की मांगों पर के ऊपर सरकार को सौहार्दपूर्ण व्यवहार से बातचीत करके बातचीत के माध्यम से निपटाना चाहिए और ये मांगे माननी चाहिए सारी सही है और इस तरह से व्यवहार जैसे कोई विदेशी हो जैसे कोई हम सीमा पे खड़े हो, इस तरफ फोर्स खड़ी है दूसरी तरफ किसान खड़ी है घोड़े पे घोड़े दाग रहे हैं ये व्यवहार जो है ये बिल्कुल गलत है और हम जो है वो किसानों के साथ में है तो सरकार इस तरह का व्यवहार ना करे और सही तरीके से बात करे सही तरीके से निपटाए सही तरीके से मांगे माने जो पीछे भी उस सरकार ने वादे किए थे उनसे ही मुकरी है जो बिल्कुल गलत है और हम पूरी तरह से देश के किसानों के आ, साथ में हैं, पंजाब के किसानों के साथ में हैं और आ, दूसरा जो है कल आ, हमने अपने पदाधिकारियों की मीटिंग बुलाई है मेरा सभी अपने पदाधिकारियों से कहना है कि के, केवल पदाधिकारी आए क्योंकि जहां विचार विमर्श करना होता है वहां आ, जो है वो सूझवाल लोग ही बातचीत